हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए देखते हैं। देखिए, मैंने फैन को ओपन कर चुका हूं। तो इसके सबसे पहले देखते हैं मैं कुछ पेपर का झड़ा हुआ है। तो सबसे पहले मैं इस कोयल को चेक कर ले रहा हूं, जो मतलब कोयल में कहीं फॉल्ट तो नहीं है या कुछ भी तो परेशानी नहीं है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। इसका कोयल एकदम बिल्कुल ये सही है, ये भी पॉइंट सही है। और मैं बॉडी चेक कर रहा हूँ, बॉडी भी इसका बॉडी भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है? तो देखिए दोस्तों, इसका जो कुछ आप देख रहे हैं, इसमें जो कुछ पेपर ऊपर झड़ा हुआ है, तो आप ये समझ लीजिए, क्योंकि इसका जो है तो सबसे पहले आइए, इसका जो पीछे वाले वायरिंग देख रहे हैं आप, ये बिल्कुल अच्छी तरह से जाम है। और जाम होने के कारण इसके जो पीछे में ये सापट है, ये सापट भी थोड़ा घिस गया है। ये समझिए कि अभी चलेगा, अगर कुछ दिन और चलता तो पंखा तो जलना ही था, और साथ में ये सापट भी बिल्कुल तरह से घिस के ख़राब हो जाता। और देखिए दोस्तों, इसका ऊपर वाले भी भाग में यहाँ पे आपको थोड़ा सा घिसाई नज़र आ रहा होगा, क्योंकि इसका ऊपर वाले भी वायरिंग जाम है और बहुत ही भारी घूम रहा है, जाम है। तो दोस्तों यही वजह है कि यह पंखा हीट किया और इसका पेपर जला है। तो दोस्तों अब करना क्या है कि ये दोनों वायरिंग इसको चेंज करना है। चेंज करने के बाद पुनः इसको लगाएंगे और ये चलेगा, क्योंकि इसका बॉडी नहीं आ रहा है। तो इसलिए कहीं कहीं जो आप पेपर देख रहे हैं थोड़ा मोड़ा लीक है, तो इसको लगा करके हम यूज कर सकते हैं। बट इस केस में अधिकांश बॉडी आ जाने पे आपको कॉइल ही बदलना पड़ेगा काट करके। तो दोस्तों ये वायरिंग का फॉल्ट था। मैंने पंखा खोलने से पहले भी कस्टमर को बोला कि इसका वायरिंग दोनों ख़राब हो सकता है, और 100% ख़राब निकला। देखिए दोस्तों, पीछे से ये वायरिंग बिल्कुल घूम नहीं रहा है। और आपको कुछ देखिए खरखर की आवाज़ भी सुनाई देता होगा। तो दोस्तों तो यही इसमें बीमारी था इस फैन के लिए। आज का वीडियो बस इतना ही। तो दोस्तों मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, मेरे वीडियो को लाइक करें। ये जो पेपर झड़ा है दोस्तों, तो यही अगर आपका वायरिंग जाम तो पंखा ख़राब हो जाएगा दोस्तों, पंखा जल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।